की तरफ से आज लक्ष्मी नगर एरिया में बिलाल मस्जिद के पास ये खवातीन के लिए जो 3 महीने के पहले हम लोग ट्रेनिंग सेंटर स्टार्ट किए टेलरिंग के, तो उस सिलसिले में 3 महीना कंप्लीट हो गया हम पे। वो 3 महीने के बाद में ट्रेनिंग के बाद हम लोग खवातीन सबको हम लोग टेलरिंग मशीन सिंगर का फ्री डिस्ट्रीब्यूशन करें। हमारे जनाब एस मोहन रेड्डी साहब MLA आए, उन्होंने उनके हाथों से पूरा मिशना पूरा डिस्ट्रीब्यूशन करे। और ये इसीलिए हम लोग करें कि ये खवातीन अपने आप अपने पाँव पे खड़ के उनके तरक्की के लिए ये गवर्नमेंट का स्कीम इम्प्लीमेंट करे यहाँ पे। 30 पर 7 अभियान को आज हम लोग 37 मेंबर्स को मिशन डिस्ट्रीब्यूशन करे यहाँ पे।